effect on the line Weaver-Berg plot of non-competitive inhibitors. We will continue with the non-competitive inhibitors and its effect on the line Weaver-Berg plot. Line Weaver-Berg equation को भी हमने define कर चुके हैं और line Weaver-Berg plot जिसको हमने double reciprocal plot कहा था उसको भी हम detail में define कर चुके हैं. So therefore the non-competitive inhibition shows a characteristic line Weaver-Berg plot. The plot of the inhibited and uninhibited reactions intersects at a single point on the x-axis at the Km. That is the Km is not changed. हमने कहा था कि y-axis पे Vmax चल रही है line Weaver-Berg plot पे और x-axis पे उसकी Km जो है ना वो denote हो रही है. तो पिछली मॉड्यूल में हमने डिफाइन किया कि नॉन कॉम्पिटेटिव इनहिबिटर किस तरह वी मैक्स को रिड्यूस कर देते हैं लेकिन उसकी के एम वैल्यू को कोई इफेक्ट नहीं पड़ता. जो अपेरेंट के एम है उसमें कोई चेंज नहीं आती तो उसकी वजह से जो एक्स एक्सिस पे जहाँ पे है वहाँ हम इनहिबिटर डालें या ना डालें वो एक ही लाइन पे इंटरसेप्ट करेंगे. एक ही लाइन पे उसको जो है ना वो उसकी वो कन्वर्ज करेंगे एक सिंगल पॉइंट पे. वी विल सी इन द नेक्स्ट फ्यू स्लाइड्स. However, the inhibited and uninhibited reactions show different y-axis intercepts, therefore indicating the decrease in the Vmax in the presence of the non-competitive inhibitor. Y-axis पे क्या था? Vmax थी. So हमने define किया कि Vmax किस तरह non-competitive inhibitor की वजह से reduce हो जाती है और Vmax is converted into apparent Vmax, therefore half Vmax is also decreased into apparent half Vmax. So there is decreasing in the Vmax and this decrease in Vmax when we plot in on the line Weaver-Berg plot. So what will happen that there are different intercepts decreasing while in Vmax while increasing in case of non-competitive inhibitors. We can see this line Weaver-Berg plot here कि normally हम देखते हैं कि ये अगर एक जो है वो line शो कर रही है and we all have already discussed the slope is denoted as Km over Vmax and in case of ये normal है there is no inhibitor. So this line is intercepting 1 over Vmax or V naught is this on this axis and Km minus 1 over Km on this axis. अब हमने क्या किया कि यहाँ हमने increasing यहाँ कुछ inhibitor डाल दिया उसकी वजह से एक slope ये बन गया फिर हमने और inhibitor डाल दिया फिर और inhibitor डाल दिया और हम already define कर चुके हैं कि this inhibitor is non-competitive and this is causing decrease in Vmax. So ये double 1 over V naught है. So यहाँ पे इस साइड पे ऊपर को decrease होगी. अगर ये V naught होता तो decrease जो है वो नीचे को आनी थी. तो this is 1 of V or 1 of V naught. So the velocity is decreasing जबकि ये reciprocal है इसलिए ये ऊपर को जो जा रहा है वो decrease हो रहा है. तो ये जितना हम सबस्ट्रेट के अंदर जितनी जो है इंक्रीज करते जा रहे हैं इनहिबिटर की क्वांटिटी उतना जो है ये उसी हिसाब से इसकी वी नॉट जो है जो वी मैक्स अचीव होती है जो अपेरेंट वी मैक्स है वो डिक्रीज होती जा रही है. ये यहाँ पे हम देखते हैं कि यहाँ पे यहाँ उसने इंटरसेप्ट किया यहाँ पे ये थोड़ा इनहिबिटर था तो ये और कम कर दी इनहिबिटर ज़्यादा डाल दिया तो वी मैक्स अपेरेंट वी मैक्स और रिड्यूस होगी. इसी तरह ये वी मैक्स जो है यहाँ पे और रिड्यूस होगी. सो देयर आर डिफरेंट इंटरसेप्ट्स ऑन दी वन ओवर वी एक्सिस बट वी हैव ऑलरेडी डिफाइंड कि केएम को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा इसलिए कि इफिनिटी को ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा और इसलिए कि वी मैक्स जो है वो अपेरेंट वी मैक्स में कन्वर्ट होकर रिड्यूस होती जा रही है. इस वजह से जो है उसको कोई ख़ास फ़र्क कोई फ़र्क के एम को की वैल्यू में कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा. तो ये सारी लाइंस जो इस एक्सिस को वन और के एम एक्सिस को इंटरसेप्ट कर रही हैं वो एक जगह पे कन्वर्ज हो रही हैं. सो देर इज़ नो
change in the Km value. While certain inhibitors exhibit characteristics of a mixture of competitive and non-competitive inhibitors. बहुत सारे inhibitors ऐसे होते हैं कि जिसके अंदर दोनों किस्म की qualities होती हैं, वो competitive भी होते हैं और कुछ non-competitive भी होते हैं. Mixture of, कह लें आप, हो सकता है जो mixture of inhibitors हैं, the उसको उसके लिए Lineweaver-Burk plot का क्या effect आएगा और उसके साथ जो है ना उसकी Vmax की और V0 की क्या इक्वेशन आएगी, दिस इज़ बियॉन्ड द स्कोप ऑफ आवर कोर्स. सो द इवेल्यूएशन ऑफ दिस इनहिबिटर एक्सीड द स्कोप ऑफ आवर लेवल ऑफ स्टडी.